बजट टेक की एक और वीडियो में खुशामदीद। आज की वीडियो बाकी वीडियो से अलग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम एक प्रॉपर पीसी बिल्ड करने वाले हैं और मैं आपको बताने वाला हूं कि आप एक नया पीसी अंडर 1 लाख कैसे बना सकते हैं। अब ये जो पीसी है ये पीसी है चार्ज गेमर के नाम से। अब जो सात भाई हैं उन्होंने मुझसे रब्ता किया, उन्होंने मुझे कहा कि जुनैद भाई मुझे एक ऐसा पीसी चाहिए जिसके अंदर मैं 1080p तक गेम भी खेल सकूं और 1080p में स्ट्रीम भी कर सकूं और 1080p में एडिटिंग भी कर सकूं। अब इतनी सारी उन्होंने मेरे सामने रिक्वायरमेंट्स रख दी हैं, या तो आप मुझे यूज़ में पीसी लेके दें या फिर आप मुझे नया पीसी बनवा के दें, जिस तरह से भी करना है। लेकिन मेरा बजट जो है वो थोड़ा सा टाइट है, तो पीसी के लिए जो उन्होंने मुझे बजट दिया था वो तो खैर था 1,20,000 रुपये के करीब। लेकिन आपको इसी बजट के अंदर रहते हुए भी अगर आप थोड़ा सा ऊपर नीचे चीज़ें कर लेंगे तो आपको ऑलमोस्ट हो सकता है कि 1 लाख से कम में ही आपको भी पीसी मिल जाए। तो अगर आप भी पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, अपना नया पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, ये सारे कंपोनेंट्स जो हैं वो वारंटी में है, जिसके मैं सारी डिटेल्स से मैं आपको बताऊंगा कौन सा कंपोनेंट मैंने क्यों यूज़ किया है और कौन सा कंपोनेंट क्यों यूज़ करना चाहिए, या फिर अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आपको कौन सी चीज़ यूज़ करनी चाहिए। अगर आपका बजट कम है तो मुझे नहीं लगता कि इससे कम बजट में आपको कोई नई चीज़ वो भी 1 साल और 2 साल की वारंटी में मिल सकती है, जो कि आपकी वीडियो एडिट भी कर सकती हो, 1080p में आप गेम खेल भी सकते हो, इवन कि आप स्ट्रीम भी कर सकते हो। साथ साथ आजकल स्ट्रीमिंग का दौर है, हर कोई पबजी स्ट्रीम करना चाहता है, तो साथ भाई भी पबजी ही स्ट्रीम करना चाहते थे, तो उन्होंने मुझसे रब्ता किया, तो हमने उनके लिए ये पीसी तैयार किया है, बिल्ड तैयार किया है, ताकि ये सब्सक्राइबर बिल्ड है, ताकि वो अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकें, वो भी कम से कम पैसों में। तो अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं केसिंग से। अब जैसे कि मैंने ये बताया, और हाँ साथ साथ मैं आपको इसकी सारी डिटेल्स भी दूंगा कि कौन सी चीज़ कितने रुपए में हमें मिली है। सारी डिटेल्स यहाँ पे मेरे सामने मौजूद हैं जो कि लिखी हुई है मैंने, और मैं आपको साथ साथ ये भी बताऊंगा कि कौन सी चीज़ कितनी लेनी चाहिए आपको। ऐसा नहीं है कि आप 2 रैम्स लगा लें या 4 रैम लगा लें या फिर दिस एंड दैट एवरीथिंग। इस वीडियो में सब कुछ एक्सप्लेन होने वाला है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं केसिंग से, जो कि एक सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है केसिंग। अब अगर केसिंग ही आपकी अच्छी हो तो यार क्या ही बात है, मज़ा आ जाता है अगर आप केसिंग लें और वो भी अच्छे वाली केसिंग लें जिसके अंदर RGB लाइट्स हों और वो ब्लिंक कर रही हों। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा 1 लाख रुपए से ऊपर जाना पड़ता है और बहुत ज़्यादा ऊपर जाना पड़ता है अगर आपको RGB के शशके चाहिए। लेकिन खैर वो तो अपग्रेडिंग तो साथ साथ चलती ही रहती है। लेकिन जो ज़रूरत की चीज़ होती है वो है एयर वेंटिलेशन। आपने जो भी केसिंग सेलेक्ट करनी है वो एयर वेंटिलेशन के हिसाब से सेलेक्ट करनी है, जिसके अंदर आपकी केसिंग के अंदर मदरबोर्ड, आपका GPU, आपका CPU ज़्यादा से ज़्यादा ठंडा रह सके। जितनी ज़्यादा वेंटिलेशन अच्छी होगी उतना अच्छे से आपका PC परफॉर्म करता है। जो हमने केसिंग सेलेक्ट की है वो है कोर्सेर की केसिंग है। अब ये 2 या 3 कलर्स में अवेलेबल है। जो हमने कलर सेलेक्ट किया है वो है रेड, एक आई थिंक थी ब्लू और शायद येलो कलर भी अवेलेबल था। अब इसका जो एयर फ्लो है बहुत अच्छा एयर फ्लो है। ऊपर की तरफ भी आप अपने पंखे लगा सकते हैं या फिर रेडिएटर छोटे वाला लगा सकते हैं, जिसकी मदद से आप इसको ठंडा रख सकते हैं। फ्रंट पे 2 फैन लगे हुए हैं और राइट साइड पे इसके अंदर USB 3.1 मौजूद है और 2.0 भी मौजूद है। उसके साथ आपका हेडफोन जैक भी और माइक भी यहीं पे मिल जाता है और पावर बटन भी आपको राइट साइड पे मिल जाता है। और बैक साइड पे भी आपको अच्छी खासी स्पेस मिल जाती है एयर वेंटिलेशन के लिए। नीचे की तरफ सप्लाई मौजूद है। और इसी तरह जैसे कि मैंने बताया कि लेफ़्ट साइड के ऊपर आपको ग्लास भी मिल जाता है, यानी कि ग्लास में से आप अंदर देख सकते हैं। लेकिन खैर अगर अंदर RGB फैंस मौजूद ना हो तो देखने में कोई फ़ायदा नहीं। अब इससे अच्छी केसिंग्स भी मौजूद हैं। अगर आप ज़्यादा पैसे खर्च करना चाहते हैं तो आप वो ले सकते हैं, अच्छी केसिंग ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको फ्रंट पे फुल ग्लास मिलता है, राइट साइड पे ग्लास मिलता है, लेफ़्ट साइड पे ग्लास मिलता है, जो कि शायद 10,000 या 12,000 से स्टार्ट होते हैं। लेकिन क्योंकि हमारा बजट थोड़ा सा टाइट था तो हमने टाइट बजट के अंदर रहते हुए अपनी ख्वाहिशात को, साथ भाई की ख्वाहिशात को पूरी करने की कोशिश की है। तो नेक्स्ट कंपोनेंट की तरफ आते हैं, वो है मदरबोर्ड। अब ये जो मदरबोर्ड है ये है गीगाबाइट का मदरबोर्ड है। मैंने अपनी वीडियोस में 1000 दफ़ा यही कहा है कि आपने चीज़ वो सिलेक्ट करनी है जो कि मार्केट के अंदर अवेलेबल हो, जो कि हर
किसी के पास अवेलेबल हो। अब ये जो मदरबोर्ड है, अगर मैं इसकी प्राइस चेक करूं तो मेरी लिस्ट में इसकी प्राइस आ रही है 12,000 रुपये। अब ये एक बेसिक बोर्ड है। बेसिक बोर्ड का मतलब ये है कि इसके अंदर आपको ज़रूरत की चीज़ें मिल जाती हैं, ओवर शशके नहीं हैं, कोई एक्स्ट्रा शशके इसके अंदर मौजूद नहीं है। अगर आप उसकी तरफ जाना चाहते हैं, शशकों की तरफ जाना चाहते हैं, तो आप असूस का Z370 ले सकते हैं, जिसके अंदर आपको सारे हर किस्म के शशके मिल जाते हैं। लेकिन जो हमारी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो हमारा ये बोर्ड पूरा करता है। B360M HD3 मार्केट में 12,000 रुपये की प्राइस में ईजिली अवेलेबल है। गीगाबाइट का ये बोर्ड है। और इसकी जहाँ तक स्पेसिफिकेशन की बात है तो इसकी स्पेसिफिकेशंस जो हैं वो यहाँ पे डिटेल्स में लिखी हुई हैं, जैसा कि ये 8th जनरेशन इंटेल कोर को सपोर्ट करता है। तो यार और क्या चाहिए आपको, अगर ये आपका 8th जनरेशन या फिर 9th जनरेशन को सपोर्ट कर लेता है तो इससे अच्छी बात और कोई नहीं हो सकती। उसके अलावा 2 कार्ड्स को सपोर्ट कर सकता है, HDMI मौजूद है, डुअल चैनल 2 चैनल, यानी कि इसके अंदर आप 2 अपनी रैम्स लगा सकते हैं। 2 से ज़्यादा आप नहीं लगा सकते, लेकिन आप असूस की तरफ जाएंगे या अच्छे उससे महंगे मदरबोर्ड्स की तरफ जाएंगे जो कि 18,000, 22,000, 25,000, 35,000 या 30,000 के दरमियान में आते हैं, उनके अंदर आप 4 रैम्स भी लगा सकते हैं। लेकिन ये जो मदरबोर्ड है इसके अंदर सिर्फ डुअल चैनल्स आप लगा सकते हैं। लेकिन मज़े की बात यह है कि आप DDR4 की रैम्स लगा सकते हैं। उसके अलावा 2 PCI स्लॉट्स इसके अंदर मौजूद हैं। उसके अलावा LAN मौजूद है। उसके अलावा USB 6 USB 3.1 6 USBs मौजूद हैं, जिसके अंदर 3.1 की फर्स्ट जनरेशन की हैं और USB 2.0 है। ठीक हो गया। उसके अलावा ऑडियो 8 चैनल्स मौजूद हैं। आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स ये सारी पूरी करता है। उसके अलावा टेम्परेचर सेंसर भी इसके अंदर मौजूद है कि आपके टेम्परेचर को ये मदरबोर्ड आसानी से डिटेक्ट करके आपको शो करवा सकता है। उसके अलावा जो इस मदरबोर्ड की जो खासियत है वो ये है कि ये इंटेल 8th जनरेशन को वो कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है, ऑप्टेन मेमोरी को भी सपोर्ट करता है, चिपसेट को सपोर्ट कर रहा है, यानी कि ये मदरबोर्ड आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट सारी पूरी करता है। एक और बात मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप इस मदरबोर्ड के साथ जाएंगे तो आपको सबसे पहले ये ख्याल रखना है कि ये मदरबोर्ड DDR4 रैम तो सपोर्ट करता है, लेकिन वो करता है 2666 तक। लेकिन अगर आप इसके अंदर रैम लगाना चाहते हैं 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली, ये 32,000, ये 36, ये 4, उससे ज़्यादा ये सपोर्ट नहीं करेगा। 2666 तक ही सपोर्ट करेगा। तो आपको पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो भी रैम लेनी है वो 2666 तक ही लेनी है। उसके अलावा जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट आता है मदरबोर्ड के बाद, जो हमने चीज़ सेलेक्ट करनी होती है, वो सबसे मेन चीज़ जो है वो है आपका प्रोसेसर। अब आपका प्रोसेसर जितना ज़्यादा अच्छा होगा उतना ज़्यादा ही आपकी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। लेकिन जितना ज़्यादा प्रोसेसर अच्छा होगा उतने ही आपको पैसे भी भरने पड़ेंगे। लेकिन मैंने इस बिल्ड के लिए जो प्रोसेसर सेलेक्ट किया है वो मैंने किया है Core i5, लेकिन 9th जनरेशन और F सीरीज़ का जनरेशन। अगर हम जाते i9 या 8th जनरेशन की तरफ जाते 8700K तक जाते तो वो हमें ऑलमोस्ट 65,000 का मिलना था। अगर हम नॉर्मल वाले पे में जाते तो 60,000 या 55 तक हमें मिलना था। लेकिन इस प्रोसेसर की प्राइस है 28,000। अब इसके अंदर 6 कोर्स मौजूद हैं, 6 थ्रेड्स मौजूद हैं। आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है 6 थ्रेड्स इसके अंदर मौजूद हैं। और उसके अलावा इसके अंदर 9 MB कैशियर है और इसकी बेस क्लॉक स्पीड है 2.9, लेकिन आप इसको आसानी से 4.1 तक ओवर क्लॉक कर सकते हैं। ये इस प्रोसेसर की खासियत है। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये 9th जनरेशन प्रोसेसर है। मैंने कितनी दफ़ा कहा है कि आप कोशिश करें नेक्स्ट से नेक्स्ट जनरेशन आगे से आगे चलने की। आपको पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है या यूज़ चीज़ें लेने की ज़रूरत नहीं है। वैसे तो PC आप यूज़ में भी ले सकते हैं 4th जनरेशन 5th जनरेशन। मार्केट भरी पड़ी है। जब मैंने मार्केट विज़िट किया मार्केट भरी पड़ी थी 3rd जनरेशन 4th जनरेशन से, लेकिन उसका फ़ायदा नहीं है। अगर आपने सिर्फ गेम खेलनी है 60 FPS तक या 40 FPS या 30 FPS भी लोग गुजारा कर लेते हैं। मैंने देखे हैं बहुत से लोग जो 30 FPS में भी गेम खेल के खुश हो जाते हैं फर्स्ट जनरेशन 2nd जनरेशन में। तो उनके लिए मैं यही कहता हूँ कि चलें वो तो खुश हो जाते हैं, लेकिन अगर आपने 1080p में गेम खेलनी है उसके बाद स्ट्रीम भी करनी है आपने, तो मैं रिकमेंड करूँगा। ये CPU बहुत ज़्यादा अच्छा है और इसके अंदर फ़ैन भी मौजूद है। इसके साथ फ़ैन भी आता है जो कि आपको फ़ैन एक्स्ट्रा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर आपके पास पैसे ज़्यादा हैं तो आप जा सकते हैं i9 9700K तक और उसके अलावा उसमें लगा सकते हैं लिक्विड कूलर भी। लेकिन जितना हमारा बजट था उस हिसाब से हमें बहुत अच्छी चीज़ 6 कोर
प्रोसेसर 6 थ्रेड, इसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं 4.1 तक, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। बहुत अच्छा प्रोसेसर है, मैंने खुद इसको टेस्ट किया है, हर चीज़ में मैंने इसको टेस्ट किया और तभी ये वीडियो बन रही है। डेफिनेटली इसके अलावा वीडियो नहीं बन सकती थी। उसके बाद जो मेन कंपोनेंट आता है, इन दोनों चीज़ों के बाद मेन कंपोनेंट आता है आपकी रैम के अंदर मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपने इस बोर्ड के साथ जाना है तो आपने देख लेना है। अब आप बोर्ड की स्पेसिफिकेशंस भी देख सकते हैं। अब ये जो रैम है ये 2666 तक सपोर्ट करती है। 2666 मेगाहर्ट्ज़ इसकी फ्रिक्वेंसी है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जो है वो 16 GB रैम तक आप अपना सिस्टम अपग्रेड कर सकते हैं अगर आपने एडिटिंग करनी है, 1080p में एडिटिंग करनी है, जो कि 7 बाई की रिक्वायरमेंट थी। और प्रीमियम प्रो की 1080p की रिक्वायरमेंट्स जो हैं वो है 16 GB रैम। लेकिन अगर आप 8 GB रैम में जाते हैं तो डेफिनेटली आपके पैसे भी बच जाते हैं और उसके अलावा आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ती, क्योंकि गेमिंग 8 GB में भी हो सकती है, गेमिंग की प्रॉब्लम नहीं है, वो 8 GB में भी हो सकती है। लेकिन ये 16 GB रैम सेलेक्ट करने का मकसद ये है कि एडिटिंग भी अच्छे से हो जाए, जो एडिटिंग में काफ़ी ज़्यादा आपको पावर चाहिए होती है रैम के हवाले से। तो मैं पहले भी बता चुका हूँ, अभी बता रहा हूँ कि 2666 आपने इस बोर्ड के साथ यूज़ करनी है। उसके अलावा जो प्रोसेसर है i5-9400F, ये भी सिर्फ 2666 तक ही आपकी रैम को सपोर्ट कर सकता है। इससे ज़्यादा आप लेंगे तो चल तो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी चलने में, लेकिन वो अपनी उस स्पीड तक नहीं जाएगी जिस स्पीड के आपने पे किया होगा। अब ये जो रैम है ये हमें मिली है 14,500 रुपये में। जी स्किल की रैम है, सिंगल चैनल रैम है। लेकिन अगर आप 16 GB रैम अगर आप रखना चाहते हैं, ये फ्यूचर प्रूफ के लिए, क्योंकि बोर्ड के अंदर 2 रैम स्लॉट्स अवेलेबल हैं, उसके लिए हमने सिर्फ और सिर्फ 7 बाई की रिक्वायरमेंट थी कि हो सकता है कि मैं फ्यूचर में इसको 32 GB करूं, लेकिन वो ओवर किलिंग हो जाएगी। अगर उन्होंने 4K तक जाना है तो ठीक है, लेकिन अगर आपने यूज़ करनी है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि इस बोर्ड के साथ आप 8-8 GB की 2 रैम्स यूज़ कर लें, क्योंकि दो ज़्यादा बेहतर रहती हैं एक के मुकाबले में, क्योंकि वो लोड डिवाइड हो जाता है तो थोड़ी सी परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है। लो में एक चलती रहती है और हाई में आधी चलती रहती है, या फिर अगर दोनों चल रही हों तो आधा आधा काम डिवाइड कर लेती हैं। लेकिन चूँकि इन्होंने फ्यूचर के लिए आपने 7 बाई ने वो करना था, तो उसके लिए मैंने जो रैम सेलेक्ट किया है वो है जी स्किल की, बहुत अच्छी रैम है ये 14,500 रुपये में 2666 हर्ट्ज़ के साथ। उसके बाद जो कंपोनेंट आता है वो आता है, सब चीज़ों को अगर हटा दें तो आता है GeForce का GTX 1660। इसके ऊपर मैं अलग से प्रॉपर एक वीडियो बना चुका हूं कि आपको 1660 आपकी कौन कौन सी रिक्वायरमेंट पूरी कर देगा, ईच एंड एवरीथिंग डिटेल में मैं उसकी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं कि 1660 और 1660 Ti में क्या फ़र्क है, या फिर आप अगर लेना चाह रहे हो 1060 तो उसमें क्या फ़र्क है। अब मैंने ये बोर्ड सेलेक्ट किया है, इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ। अभी इस कार्ड की खासियत ये है कि ये मॉडर्न स्ट्रीमिंग को हैंडल करता है। इसके अंदर आप आसानी से 1080p तक आराम से इसके अंदर स्ट्रीम कर सकते हैं, जो कि सबसे बड़ा मेन पर्पज़ ही ये था स्ट्रीमिंग का। 1660 कार्ड है, ग्राफिक कार्ड है, इसके अंदर 3 फैंस अवेलेबल हैं और ये आसानी से उसको ठंडा कर लेता है, हीटअप ज़्यादा नहीं होता। तो इसके बारे में कह रहा हूँ कि पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन ये स्ट्रीमिंग को हैंडल कर सकता है। अगर आप स्ट्रीम करना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा कि ज़्यादा पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है, तो आप 1660 में भी अपना काम चला सकते हैं बजट में। उसके अलावा जो हमारा मेन कंपोनेंट आता है, द स्टार ऑफ हर चीज़, अगर ये नहीं होगा तो फिर कुछ नहीं चलने वाला। अब ये जो पावर सप्लाई है, ये पावर सप्लाई है 6,650 वॉट्स की, और इसकी प्राइस भी सेम ही है, 6,500 रुपीज़ की ये सप्लाई है आई थिंक। और जो मैंने बोर्ड जो प्रोसेसर की प्राइस है वो 28,000 और 42,000 प्राइस है 1660 कार्ड की। और रैम की प्राइस भी मैं आपको बता चुका हूँ, जो कि है 14,500 रुपये। अब इसकी ये 650 वॉट की सप्लाई है, जो आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करती है। अगर आप मैक्सिमम भी जाना चाहते हैं सप्लाई के हिसाब से तो आप 700 वॉट्स तक जा सकते हैं। अगर आप RTX यूज़ कर रहे हैं या फिर 1070 कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो उसके अंदर आप 700 तक जा सकते हैं। लेकिन इसकी 2 ईयर्स की वारंटी है, यहाँ सारे कंपोनेंट्स की 1 ईयर की और 2 ईयर की वारंटीज़ मौजूद हैं। अब मेरे पास ये सारी डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई हैं, जैसा कि 9400F जो है वो 28,000 रुपीज़ का हमें मिला है और 12,000 का हमें मिला है बोर्ड।
उसके अलावा हमें 16,000 की रैम्स जो कि हमने 2 ली थी, बाद में फिर हमने चेंज करके इसको सिंगल में कन्वर्ट किया था, जो कि 14,500 रुपये की पड़ी है। लेकिन इसमें से आप पैसे बचा सकते हैं। आप 8,000 या 7,000 रुपये में आप 8 GB रैम यूज़ कर सकते हैं, तो आपकी वो कॉस्ट माइनस होके कम हो जाएगी। उसके बाद आ जाता है पावर सप्लाई आ जाती है 6500 की। उसके अलावा केसिंग की जो प्राइस है वो है 7500 और कार्ड की जो प्राइस है वो है 42,000। अब इसके अंदर कीबोर्ड, माउस, हेडफोन वगैरह इंक्लूड नहीं है, लेकिन वो उसका बजट 7 बाई का उससे अलग से था, तो वो हमने अलग से परचेज़ किया है सब कुछ। तो वो भी मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ। मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि अगर आप 8 GB भी लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, आपकी गेमिंग हो जाएगी, ईज़िली गेमिंग हो जाएगी। अगर आप स्ट्रीमिंग भी करना चाहते हैं तो वो भी हैंडल कर लेगी, लेकिन आप 16 GB तक अगर आप जाएंगे तो आप बेहतर रहेगा। लेकिन अगर आप उसको कम रखेंगे तो ठीक है। अब इसके अंदर हार्ड ड्राइव भी नहीं इंक्लूड की हुई, क्योंकि हार्ड ड्राइव जो SSD थी वो साथ के पास पहले से ही मौजूद थी, तो हमने उसकी प्राइस भी बचा ली है। लेकिन अगर आप 8 GB रैम के साथ जाएंगे और आप हार्ड ड्राइव, अगर आपने हार्ड ड्राइव लगानी है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपने जो हार्ड ड्राइव लगानी है वो हार्ड ड्राइव लगानी है NVMe। अब ये जो बोर्ड है, अगर आप इस बोर्ड के साथ जाएंगे तो इसके अंदर NVMe सपोर्टेड स्लॉट्स मौजूद हैं। ये NVMe को सपोर्ट कर सकता है, ये 2 कार्ड्स को सपोर्ट कर सकता है आसानी से, ठीक है। तो अगर आपने यूज़ करनी है तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप कम से कम 256 GB तक की NVMe लगा लें। उसके साथ आपने लगानी है एक्स्ट्रा स्पेस के लिए हार्ड ड्राइव लगानी है, जैसे कि हमने लगाई है 7200 RPM की, चाहे 1 TB लगा लें, चाहे 2 TB लगा लें, लेकिन आपने 5400 RPM यूज़ नहीं करनी, वो बहुत पुरानी टेक्नोलॉजी है। आप कोशिश करें कि बाराकूडा की ड्राइव्स ले लें जो कि 7200 RPM की है। आप आसानी से अपनी गेमिंग को एंजॉय कर सकते हैं, अपना डाटा भी स्टोर कर सकते हैं। NVMe के अंदर आपको स्पीड तो मिलेगी ही बेताशा, जो कि आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप उसके अंदर विंडो इंस्टॉल करें, अपनी गेम्स NVMe के अंदर इंस्टॉल करें, उसके बैकअप वगैरह अगर आप डाउनलोड करके रखते हैं तो आप 7200 RPM में रख सकते हैं। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अपनी विंडोज़ आप NVMe में ही रखें। उसके बाद जो हमारा मेन कंपोनेंट आता है वो आता है वाईफाई। अब चूँकि बोर्ड के अंदर वाईफाई मौजूद नहीं है, अगर हम महंगे वाला बोर्ड लेंगे 12,000 से ऊपर जाएंगे, 18,000, 22,000, शायद 25,000, उनके अंदर हो सकता है कि वाईफाई अवेलेबल है, जो कि होना भी चाहिए डेफिनेटली। लेकिन इस बोर्ड के अंदर वाईफाई अवेलेबल नहीं है, तो आपको वाईफाई की भी ज़रूरत पड़ती है। तो वाईफाई के लिए मैंने सेलेक्ट किया है TP-Link को 150 Mbps, जो कि एक एंटीने वाला रिसीवर है। अगर आपके घर में वाईफाई लगा हुआ है तो वेल एंड गुड है। अगर आपके पास तार का ऑप्शन भी मौजूद है, आप लैन की केबल PC के पीछे लगा सकते हैं, आप इजीली इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप NVMe के साथ जाएंगे तो आपकी कास्ट पड़ जाएगी ज़्यादा से ज़्यादा 1,10,000 या 12,000 के करीब आपकी कास्ट पड़ जाएगी। 8 GB रैम के साथ, इन्हीं सारी चीज़ों के साथ रैम को निकाल के आपकी आसानी से कास्ट पड़ जाएगी। उसके अलावा जो मैंने बेसिकली सिलेक्ट किया है वो हमने सिलेक्ट किया है HP के मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का। अब इसका भी मैं रिव्यू पहले से कर चुका हूं जो चैनल के ऊपर मौजूद है। मैकेनिकल कीबोर्ड गेमिंग के अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश करें कि आप थोड़ा सा अपना बजट PC के अलावा, क्योंकि साथ में ये बजट रखा हुआ था तो हमने इसकी परचेजिंग अलहदा से की है। तो इसके अंदर आपको RGB लाइट्स देखने को मिल जाती हैं, आपको मैकेनिकल स्विचेस देखने को मिल जाते हैं जो कि रिस्पॉन्ड बहुत अच्छे तरीके से करते हैं। आप गेमिंग को अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने माउस सेलेक्ट किया है वो माउस हमने सेलेक्ट किया है रेड्रागन का, जो कि एक अच्छा माउस है, यानी कि प्राइस के हिसाब से तकरीबन 1700 या 1800 की प्राइस में ये माउस आता है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप G402 या G502 की तरफ जाएं। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, क्योंकि माउस और कीबोर्ड ये जो चीज़ें होती हैं ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं यूज़ करने के हिसाब से। उसके बाद हमने फिर बाहर से जो मैंने ये शिप करवाया था वो करवाया था हैविट के हेडफोन्स को, जो कि साथ के लिए ही थे। ये भी साथ के सिस्टम के साथ ही जाएंगे, साथ गेमिंग के हवाले से इसको वो एंजॉय करेगा। 8 GB भी हैं, साउंड भी अच्छा है और लो प्राइस में आ जाते हैं, आपको कम प्राइस के अंदर आपको मिल जाएंगे। तो ये थी हमारी आज की सब्सक्राइबर बिल्ड। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी। डेफिनेटली अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट में बताइए कि आपको कैसा लगा ये सब्सक्राइबर बिल्ड। क्या आप इससे मुतमईन हैं, या फिर आप चाहते हैं कि नहीं यार मैं स्ट्रीमिंग नहीं करना चाहता, इससे भी कम होना चाहिए, या फिर आपका बजट ज़्यादा है उससे भी ज़्यादा होना चाहिए। तो कोशिश करेंगे और भी इस तरह की वीडियोस लाने की आपके लिए ख़ास तौर पे।
तो आप आसानी से 1 लाख के अंदर आप नया पीसी बना सकते हैं। पैसे ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में जाएंगे, बहुत से लोग बैठे हुए होते हैं जो आपको गलत मलत प्राइस दे के काफ़ी ज़्यादा महंगा पीसी बना के बता देते हैं कि वो इतने महंगा बनेगा, इतना महंगा बनेगा। तो आपको मजबूर हो के आपको पुराना पीसी, पुराने कंपोनेंट्स यूज़ करने पड़ते हैं जो कि फ्यूचर प्रूफ नहीं है, ना तो उनकी वारंटी है, ना तो उनके फ्यूचर। अब ये 8 जनरेशन 9 जनरेशन को बोर्ड सपोर्ट कर रहे हैं, प्रोसेसर हमारे पास 9 जनरेशन है। तो इसका मतलब ये है कि अगले कुछ साल तक हम आसानी से आने वाली गेम्स को बिल्कुल ईजिली हम खेल सकते हैं इसी प्राइस के अंदर। मैंने यही चीज़ नोटिस की है मार्केट के अंदर कि लोग जो हैं, वो दुकानदार जो हैं, वो आपको इतनी महंगी प्राइस बताते हैं कि यार अगर आप ऐसे लेंगे तो इतना महंगा पड़ेगा, वो लेंगे तो इतना महंगा पड़ेगा, जिसकी वजह से आपका दिल बर्दाश्त होकर बैठ जाते हैं। आपको दिल टूट चुका होता है कि यार मैं तो नया पीसी बनाना चाहता था, लेकिन इन्होंने तो मुझे बता दिए 70, 80, 90 हज़ार रुपये में तो आपको सिर्फ पुराना पीसी मिलेगा, जिसकी वारंटी भी वो होगी तो होगी शायद 10 दिन की या फिर 15 दिन की होगी, जिसके कंपोनेंट्स का कोई भरोसा नहीं है, कब ख़राब हो जाए, कब ठीक, कुछ भी पता नहीं चलने वाला। लेकिन 1 लाख के अंदर आप ये पीसी बना सकते हैं। अब साथ के पास LCD पहले से ही मौजूद थी तो वो उसने LCD भी नहीं ली, लेकिन जहाँ तक मैं ये देख रहा हूँ कि अगर आप फुल फ्लैज भी इसके साथ चलना चाहते हैं तो 1.20 या फिर 1.25 तक आपका 25-30 तक आपका ईज़िली आप उसे कमा भी सकते हैं, आप गेमिंग भी कर सकते हैं, आप सारी मॉडर्न गेम्स खेल सकते हैं। तो आप उसे कमाएंगे, आप स्ट्रीमिंग करेंगे, जैसे कि साथ ने अब स्ट्रीमिंग स्टार्ट करनी है या फिर जब तक आप वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है कि उसने स्ट्रीमिंग स्टार्ट कर दी हो। लिंक आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिएगा। अपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह की मज़े की वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसमें हम कोशिश करते हैं, मैं स्पेशली कोशिश करता हूँ कि आपके पैसों को किस तरह बचाया जाए ताकि आपको कम से कम पैसों में अच्छी चीज़ मिले, क्योंकि टेक्नोलॉजी वैसे ही पाकिस्तान में महंगी है। तो अपने साथ दूसरों का भी ख्याल रखें। दिस इज़ जुनैद चौधरी। अल्लाह हाफिज़।